तो दोस्तों हमने इनको यहाँ पर छोड़ा ला के, तो ये देखें कैसे नहा रही हैं। पता नहीं किस टाइम की बेचारी प्यासी होंगे और कब का इन्होंने पानी देखा हुआ होगा। तो अब यहाँ पर ये बिल्कुल खुश हैं और इनके केजेस पड़े हैं अभी वैसे के वैसे। और शाम भी हो रही है तो हमें अब चाहिए कि हम इनको बनाएं ताकि हम इनको शाम को ना इधर बंद कर सकें। तो अब हम इनको बनाते हैं इनके केज, और ये थोड़ा सा नहा धो लें।